राजेश सर प्लीज स्टार्ट। वेटिंग फॉर प्रिंसिपल मैम सर, वेटिंग फॉर प्रिंसिपल मैम। नेवर माइंड, स्टार्ट, नो प्रॉब्लम। ओके सर, वेट, विल स्टार्ट। Good evening, everyone. On behalf of Achievers College of Commerce and Management, I am delighted to welcome to all workshop career opportunities in Public Service Commission. Thank you for being here. Students, I want to give special thanks to our chairman, Dr. Mahesh Bhai, and principal, Dr. Sangeeta Naik, ma'am. Achievers College has always been doing various programs for the bright future of the students. Today, this seminar has been organized in the same episode, in which around 230 students from 28 colleges are participating. I would like to take an opportunity to introduce our guest, sir, director of Vijeta Academy. He knows 8 languages and he has also awarded from Shikshan Ratna, Gram Ratna, and Swayamdeep Ratna awards. Under his able guidance, hundreds of students got selected for IAS, IPS, DY collector, DYSP, Tehsildar. We heartily welcome you, sir, on behalf of Achievers College of Commerce and Management. Now, I would like to request our respected chairman, Dr. C.A. Mahesh Divandikar, sir, to guide the students. Thank you, Rajesh, sir. Thank you very much. Good evening, students, honorable speaker, and our college principal, Dr. Sangeeta Naik, in ex absentia. Friends, today's speaker, Mr. Satish Jadhav, is a renowned personality and will guide you on how to crack the competitive exams. You know, in post-COVID session, there will be a whole lot of unemployment, but good career opportunities are available for all of you in the competitive exams. You know, when we are sitting at home and many of the government officials are working for the society. So this is dual responsibility of all of us to join the hands for development of India as a whole. Okay, so today's speaker will guide you that what are the career opportunities and bright future available in competitive exam. About college, we are Achievers College of Commerce and Management in Kalyan. We are 9 degree college. We are only institution in Kalyan offering KG to PG, right from a 2.5 year child in our playgroup and up till MCOM. We have junior college, degree college. We have traditional BCom, BMS, BCom Accounting Finance, BSc IT, and we also offer BMM, that is mass media, and we offer MCom in advanced accountancy. Friends, with this brief introduction, I request Sri Jadhav sir to take charge of the session and enlighten the students. Thank you very much for joining this session. थैंक यू सर। सबसे पहले तो मैं चेयरमैन सर डॉक्टर महेश भिवंडीकर सर और प्रिंसिपल संगीता नाइक सर, जो कि अचीवर्स कॉलेज ऑफ कॉमर्स एंड मैनेजमेंट में, मुझे जो आपके साथ कॉम्पिटिटिव एग्जाम एग्जैक्टली क्या है इसके बारे में जो बातें करने का मौका दिया है, उसके लिए मैं थैंक्स करता हूँ। आर यू गेटिंग माई वॉइस?
Are you getting my voice? Sir, your voice is breaking. Sir, hello. It's not too clear. It's your voice is breaking. Sir. It's not can too you change clear. Your mic? Hello. Getting? No, sir. Your voice is very feeble. Okay. Just. Now? Yeah. It's audible. Go ahead. Okay, getting na? Yeah. Yes. Okay. Thank you, sir. तो सबसे पहले तो मैं डॉक्टर महेश भिवंडीकर सर जो आचार्य अचीवर्स कॉलेज ऑफ कॉमर्स एंड मैनेजमेंट के चेयरमैन है और प्रिंसिपल मैडम डॉक्टर संगीता नाइक और राजेश सर जो इस कॉलेज के प्रोफेसर इन्होंने मुझे बोलने का जो एक मौका दिया है उसके लिए मैं सबका एक धन्यवाद व्यक्त करता हूँ। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे एग्जैक्टली यूपीएससी क्या है एमपीएससी क्या है ना कॉम्पिटेटिव एग्जाम एग्जैक्टली होती क्या है इसके बारे में आपसे एक 45 मिनट्स बातें करूंगा और उसके बाद आपकी जो कुछ भी क्वेरीज जो रहेगी उससे रिलेटेड जो भी रहेगा मैं सब सॉल्व करने का प्रयास करूंगा। तो हम स्टार्ट करते हैं एग्जैक्टली यूपीएससी क्या है एमपीएससी क्या है या ना कॉम्पिटेटिव एग्जाम एग्जैक्टली होती क्या है। ठीक है, तो कॉम्पिटेटिव एग्जाम क्या होता है, देखिए कोई भी ग्रेजुएट एनी ग्रेजुएट कैन अपीयर दिस एग्जाम। बोले तो लास्ट ईयर में भी रहेगा तो वो कैंडिडेट एग्जाम को अपीयर कर सकता है। ठीक है, तो इसमें देखो हम यूपीएससी से स्टार्ट करेंगे एग्जैक्टली यूपीएससी क्या होता है। यूपीएससी मीन्स यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, एमपीएससी मीन्स महाराष्ट्र पब्लिक सर्विस कमीशन। तो यूनियन का एक कमीशन है और स्टेट का बोले तो एमपीएससी बोले तो महाराष्ट्र का एक कमीशन है। जैसा महाराष्ट्र के लिए एमपीएससी है वैसा कर्नाटक के लिए केपीएससी, गुजरात के लिए जीपीएससी, उत्तर प्रदेश के लिए यूपीपीएससी। तो हर एक स्टेट का एक खुद का एक कमीशन होता है। तो एक कमीशन का फंक्शन क्या होता है, फंक्शन ऑफ दिस कमीशन इज जस्ट टू सिलेक्ट द कैंडिडेट फॉर डिफरेंट डिपार्टमेंट एज अ ऑफिसर। तो गवर्नमेंट के अलग अलग डिपार्टमेंट होते हैं, पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, हेल्थ डिपार्टमेंट, एजुकेशनल डिपार्टमेंट, होम डिपार्टमेंट, ये सारे डिपार्टमेंट को रन करने के लिए कई ऑफिसर्स की जरूरत होती है और ये ऑफिसर्स का सिलेक्शन करने का काम ये कमीशन करता है। गेटिंग वॉइस? यस। ओके, तो ये कमीशन का फंक्शन क्या होता है, तो जस्ट टू सिलेक्ट द कैंडिडेट फॉर डिफरेंट डिपार्टमेंट एज अ ऑफिसर। तो ये जो सिलेक्शन होता है उससे पहले ये जो दो कमीशन है एमपीएससी क्या है और यूपीएससी क्या है दोनों के बीच का डिफरेंस मैं बताऊंगा। यूपीएससी फॉर सेंटर यूनियन, एमपीएससी फॉर स्टेट दैट इज फॉर महाराष्ट्र। ठीक है, तो यूपीएससी से जो ऑफिसर्स होते हैं, देखिए आप कौन से ऑफिसर्स यूपीएससी के एग्जाम से सिलेक्ट होके आते हैं, तो देखिए IAS आपने सुना होगा, IAS ऑफिसर इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज, IPS इंडियन पुलिस सर्विसेज, IFS इंडियन फॉरेन सर्विसेज, IRS इंडियन रिवेन्यू सर्विसेज, ऐसे अबाउट 23-24 डिपार्टमेंट के जो टॉप के ऑफिसर्स होते हैं वो सारे ऑफिसर्स का सिलेक्शन कौन करता है, यूपीएससी करता है। तो एमपीएससी के ऑफिसर्स क्या है, तो आपने सुना होगा कि डिप्टी कलेक्टर, DYSP, तहसीलदार, BDO ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, उसको हम गट विकास अधिकारी बोलते हैं, बराबर ना, तो सेल टैक्स ऑफिसर, असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ सेल टैक्स, तो ऐसी बहुत सारी पोस्ट जो एमपीएससी से सिलेक्ट होती है, एमपीएससी उसको सिलेक्ट करती है। ठीक है, तो अब ये दो ऑफिसर्स में फर्क क्या है, तो यूपीएससी का जो ऑफिसर मैं बोला दैट इज IAS ऑफिसर इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज। तो IAS ऑफिसर क्या होता है, एक डिस्ट्रिक्ट का एक कलेक्टर बोल के आता है, तो डायरेक्ट कलेक्टर बोल के आता है स्टेट में, तो स्टेट का जो ऑफिसर है दैट इज अ डेप्यूटी कलेक्टर। तो डेप्यूटी कलेक्टर एक स्टेज नीचे होता है कलेक्टर से, तो समझो यूपीएससी से जो ऑफिसर सेलेक्ट होकर आ रहा है वो सुपर क्लास वन होता है, तो एमपीएससी वाला क्या होता है क्लास वन, उसके नीचे क्लास टू, उसके नीचे क्लास थ्री, ऐसी हायरार्की बनती है। या ऐसा क्यों है, हर एक सेक्टर में
अभी आईएएस बोला दैट इज कलेक्टर, तो यहाँ पे डिप्टी कलेक्टर। वैसे दूसरी यूपीएससी की पोस्ट आईपीएस, वो एक एसपी बोल के डिस्ट्रिक्ट का एसपी बोल के आता है, तो एसपी के नीचे आता है डीवाईएसपी। तो एसपी सुपर क्लास वन है, डीवाईएसपी क्लास वन है, तो डीवाईएसपी एक स्टेज नीचे आ रहा है। ये ऐसा क्यों होता है? तो सेंटर और स्टेज दो एंटिटीज है अपने इंडिया में, क्योंकि इंडिया में क्या है तो फेडरल सिस्टम है। फेडरल सिस्टम में क्या होता है, सेंटर ऑलवेज पावरफुल देन द स्टेट, सेंटर ऑलवेज स्ट्रॉन्ग देन द स्टेट। ये क्यों है? देखिए, हर एक सेक्टर में आपको देखने को मिलेगा, जैसे हम एडमिनिस्ट्रेशन में देख रहे हैं, वहां पे कलेक्टर तो यहाँ पे डिप्टी कलेक्टर, वहां पे एसपी तो यहाँ पे डीवाईएसपी, वैसा सेम हम अगर जाएंगे ऊपर देखो प्रेसिडेंट है सेंटर पे, नीचे कौन आ रहा है स्टेट पे, गवर्नर है। तो प्रेसिडेंट स्ट्रांग है कंपेयर टू गवर्नर। ऊपर देखो पीएम है, नीचे कौन है सीएम है, तो सीएम से पीएम स्ट्रांग है। वैसे हम जुडिशियरी में जाएंगे, न्यायपालिका में, ऊपर देखो सेंटर पे कौन होता है तो सुप्रीम कोर्ट है, और स्टेट पे कौन देखता है आपको उनको, तो हाई कोर्ट दिखता है। हाई कोर्ट से स्ट्रांग कौन है तो सुप्रीम कोर्ट है। तो ऐसे हर एक जगह सेंटर है ना स्टेट से कभी भी क्या होता है स्ट्रांग होता है। ऐसी जो सिस्टम बनी होती है, ऐसी सिस्टम को हम क्या बोलते हैं फेडरल सिस्टम। तो इंडिया में क्या है फेडरलिज्म है, फेडरल सिस्टम है। वैसी चीज हमको वही सारी बातें हमको अभी ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी देखने को मिलती है। यहाँ के जो ऑफिसर है उसमें भी ये अप एंड डाउन देखने को मिलता है ना, हायर लेवल के ऑफिसर और नीचे एक स्टेज कमी वाले ऑफिसर, दैट इज स्टेट वाले ऑफिसर। ठीक है, तो अब मैं ये बताने जा रहा हूँ कि ये जो एग्जाम होती है, इस एग्जाम का क्वालिफिकेशन मैंने बताया स्टार्ट में ही बोला कि कोई भी ग्रेजुएट जो यूनिवर्सिटी क्या यूजीसी रिकॉग्नाइज है, यूजीसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से जो कोई ग्रेजुएट होते आ रहा है वो कैंडिडेट एग्जाम को अपियर कर सकता है। गेटिंग? तो अभी ये एग्जाम अपियर करने के लिए एक मानसिकता की जरूरत होता है ना। कोई भी ग्रेजुएट बोला हो, बीए, बीकॉम, बीएससी, इंजीनियरिंग, मेडिकल, कोई भी फील्ड वाला, कोई भी ग्रेजुएशन वाला लड़का इस एग्जाम को अपियर कर रहा है, लेकिन इस एग्जाम में पास होने वाले, ये एग्जाम क्रैक करने वाला कोई भी बंदा हो सकता है, कोई भी स्टूडेंट हो सकता है। इसके लिए बहुत ही हायर एजुकेशन वाला ही होना मांगता है, ऐसा कुछ नहीं है। कोई भी सिंपल बीए बीकॉम वाला जो कैंडिडेट रहता है वो भी एग्जाम क्रैक कर सकता है, इंजीनियरिंग वाला भी क्रैक हो सकता है, मेडिकल वाला भी क्रैक हो सकता है। ऐसा नहीं कि इंजीनियरिंग वाले बच्चे ज्यादा होशियार होते हैं, ज्यादा पढ़ाई होती है, उनके पास ज्यादा नॉलेज होता है इसलिए वो क्रैक करेंगे और बीए बीकॉम वाले क्रैक करेंगे, ऐसा कभी नहीं होता है। अगर ऐसा होता तो टीना दाबी जो लड़की, हेलो, वीडियो इज पॉज्ड। हेलो, हाँ राजेश जी बोलिए। सर आपकी आवाज नहीं आ रही थी। नहीं, मैं द्विती बोल रहा हूँ। आई थिंक सतीश सर का वीडियो जो है डिस्कनेक्ट हो गया है, बट आई एम नॉट श्योर
एक बार फोन कर सकते हैं उनको? हाँ हाँ मैं करता हूँ All are requested to please bear with us for some technical issues. Okay, let's wait. We'll restart soon. Okay, friends, am I audible to all? Yes, sir. Yes, you're audible. Okay, good. I think there is some connectivity issues at the end of Jadhav sir, friends, but he will rejoin in 5 minutes. Or till then, I will have interaction with all of you. Okay, friend, what is required in this UPSC and MPSC is, you know, basically you must be a graduate from any stream, either it be BA, BCom, BSc, or BMM or BMS, whatever it is. The main thing is you have to dedicate yourself to the course content and the studies. If you are a sportsman, it will give you additional weightage. If you are good in academics, it will give you additional weightage. If you are good in all the co-curricular and extracurricular activities in your colleges, it will give you additional exposure to the in the examination. You know, the syllabus is well available on internet. After this lecture, sir will give us some notes also and give us some websites on which is available. What you have to do is you have to select whether you want to opt for central examination or state examination.
So that you have to firstly decide. Then you have to targeting that exam. You have to get yourself coached or get yourself trained to appear for the examination. You know, syllabus is not that vast, but it requires some smart studies. तो आपको स्मार्टली स्टडी करना पड़ेगा. हर सिलेबस का जो पार्ट है उसके वेटेज और उसका वेटेज सब ऑल इज अवेलेबल ऑनलाइन. ऑनलाइन आपको सब इंफॉर्मेशन अवेलेबल है उसका. और वो सिलेबस देखने के बाद यू कैन कनेक्ट टू योर आइदर कॉलेज लाइब्रेरी और मेनी ऑफ द पब्लिक लाइब्रेरीज अवेलेबल इन द यूनिवर्सिटी एंड go for the sections of subjects and syllabus and start studying into it. Simultaneously, you have to look at the advertisement published by government for certain for these examinations. Exam. Hello. आते रहती है. Hello. Schedules आते रहते हैं. Dates आते रहते हैं. और आपको target करके आगे बढ़ना है. I think Jadhav sir has joined. I request him to please take charge. Yes, sir. Satish Jadhav, sir, please take charge. Thank you, sir. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Getting. Yes. Hello. Sir, you are audible. Please go ahead. Okay, sir. Thank you. Tell me, main kya ki exam ho exam koi ek ordinary graduate kar sakta hai, IAS IPS ban sakta hai. ऐसे बहुत सारे मेरे स्टूडेंट है जो IAS IPS डेप्यूटी कलेक्टर तहसीलदार डिवाइस की बने हैं बहुत साधारण घरों से आके. ठीक है, तो इसकी प्रिपरेशन हम इस टाइम से करेंगे तो बहुत बेहतर होगा. तो इसके लिए तो मैं अचीवर्स कॉलेज को बहुत ही थैंकफुल बोलूंगा जिन्होंने ये के लिए इतना अच्छा प्रोग्राम अरेंज किया है, क्योंकि अवेयरनेस जितना जल्दी आ सके उतना आना जरूरी है, जो कि आगे जाके बच्चों को फायदा हो सकता है. अगर कॉलेज लाइफ ये मिल जाता है क्या एग्जैक्टली कॉम्पिटेटिव एग्जाम है, क्या एमपीएससी है, क्या यूपीएससी है, अगर
All students are requested to bear with us for some time. If he comes, it's okay. Otherwise, we'll have video recording and send you across on YouTube. Don't worry. Please bear with us. This is the first ever seminar organized online. So, of course, we stay wherein there is a poor connectivity and everything due to this. You know, let's wait for some time. Yes, sir. Go ahead. Okay, sorry, ये बहुत बार बार disconnect हो रहे हैं. तो मैं बातें कर रहा था कि एग्जाम कोई भी बच्चा पास हो सकता है, इसके लिए बहुत ही बड़ा ग्रेजुएट होने की जरूरत नहीं है. सेकेंड थिंग, इसकी प्रिपरेशन कॉलेज लाइफ में से करेंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा, क्योंकि आर्मी स्टार्ट करने से आर्मी जल्दी हार्डली पहुंच सकते हैं अपन कोई भी डेस्टिनेशन पे. तो ये एग्जाम जो है तो नॉलेज की नहीं है. सबसे बड़ा मिसअंडरस्टैंडिंग या मिसकंसेप्ट है सोसाइटी में, जो बच्चा बहुत होशियार है वही ये बच्चा एग्जाम क्रैक करता है, ऐसी बहुत सारी मिसअंडरस्टैंडिंग है. तो एग्जाम बहुत बड़े नॉलेजेबल लोगों की नहीं है, तो होशियार लोगों की एग्जाम नहीं है, शाने लोगों की एग्जाम है. तो इस एग्जाम में थोड़ा शाना बनना जरूरी है. अगर होशियार होते तो सारे डॉक्टर इंजीनियर या आई एस आई पी एस बन जाते. कोई बीए बीकॉम वाला बच्चा आई एस आई पी एस नहीं बनता. नांगरे पाटिल साहब जो आई पी एस है उनका भी ग्रेजुएशन देखा जाए तो बीए ग्रेजुएट ही है वो. तो मेरे बहुत सारे स्टूडेंट है वो तो बीए ग्रेजुएट ही है, बीकॉम ग्रेजुएट ही है, जो कि बहुत सारे डॉक्टर इंजीनियर नहीं है तो भी एग्जाम पास होते. तो एग्जाम में क्या होता है, किसी पे अन्याय नहीं होता है, सबके लिए कॉमन है, सबके लिए कॉमन प्लेटफॉर्म इस एग्जाम ने दिया है. उस प्लेटफॉर्म पे जो उसको ये जो कमीशन है वो पोस्ट देगी, तो उसने जो परफॉर्म करना है उसके लिए कैसा परफॉर्म करना, इसलिए ये क्या करती है एग्जाम, ये जो कमीशन है आपके लिए एक सिलेबस सेट किया है, उसके लिए एग्जाम कंडक्ट करती है. तो एग्जाम में और उस एग्जाम का पैटर्न क्या होता है उस और व्हाट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन दे आस्क, ये जिस बच्चे को समझ में आ जाएगा वो बच्चा एग्जाम क्रैक करेगा. ऐसा नहीं कि इंजीनियरिंग वाला या मेडिकल वाला बच्चा पास हो जाएगा और बीए वाला फेल हो जाएगा, ऐसा नहीं. अगर इंजीनियरिंग वाला भी पास हो सकता है, मेडिकल वाला भी पास हो सकता है, बीए वाला भी पास हो सकता है, जो ये यूपीएससी या एमपीएससी को क्या मांगता है उस कैंडिडेट से, ये जो जान लेगा, पहचान लेगा, है ना, क्वेश्चन कैसा आने वाला है, पेपर कैसा सेट होता है, क्यों वैसे ही क्वेश्चन सेट होता है, ये सारी चीजें जिस बच्चे को समझ में आ जाएगी वो बच्चा एग्जाम क्रैक करेगा. ना ऐसा नहीं होता है कि 10 बार पढ़ लिया, 2 बार 3 बार एग्जाम कर दिया वो तो मैं पास हो जाऊंगा, ऐसा नहीं है. तो एग्जाम वन टाइम फर्स्ट अटेम्प्ट में भी आके क्रैक कर सकते हो, 2-4 अटेम्प्ट भी ले सकते हो, लेकिन जिस अटेम्प्ट में तुमको ये सिस्टम समझ में आई वही तुम्हारा फर्स्ट अटेम्प्ट कंसिडर होगा. समझ में आ रहा है? बोले तो क्या है कि हम ऐसे सोचते कि एग्जाम बहुत हार्ड है, कई बच्चे 4-4 बार 4-4 साल 3-3 साल एग्जाम अपीयर करते फिर जाके पास होते, ऐसे बहुत सारे लोगों को लगता है, ऐसा नहीं है. लेकिन वो 4 साल जिसको लगा वो 4th जो साल था उसका सिलेक्शन का वही उसके लिए वो पहला साल था, क्योंकि पहले है ना जो एग्जाम उसको समझ में नहीं आई थी 3 साल, उसका कारण वो एग्जाम नहीं है, तो उसका कारण उसका स्वभाव है. तो एग्जाम में नॉलेज की नहीं तो तुम्हारे स्वभाव की है, क्लियर? तो ये स्वभाव बोले तो क्या होता है, देखिए कैसा होता है. हम इस एग्जाम में एक तो सिलेबस देखने जाए तो हमको समझ में आता है कि हिस्ट्री होता है, ज्योग्राफी सब्जेक्ट होता है, पॉलिटिकल साइंस दैट इज सिविक्स होता है, इंडियन इकोनॉमी होता है, करंट अफेयर होता है. तो ये सारे सब्जेक्ट को मिला के एक पेपर बनता है, उसका नाम होता है जनरल स्टडी दैट इज जीएस. तो जीएस एग्जैक्टली क्या होता है, हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी इकोनॉमी साइंस. अब मैं बोल रहा था कि एग्जाम तुम्हारे स्वभाव की है, कैसा है देखो, और स्वभाव में देखो एक पेशेंस नाम की चीज होती है. अभी हम समझो हम बीए ग्रेजुएट, मैं बीए ग्रेजुएशन कर रहा हूँ और इस एग्जाम में मेरे को बीए का ही क्वेश्चन आएगा, ऐसा नहीं है ना, हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन आने वाले नहीं है, उसमें साइंस के भी क्वेश्चन आने वाले. लेकिन साइंस बोले तो इतना बड़ा साइंस नहीं होता, जो बीएससी वाले या इंजीनियरिंग वाले साइंस पढ़ते वो साइंस नहीं. तुम्हारे 10th स्टैंडर्ड तक 12th स्टैंडर्ड तक आपने जो भी साइंस पढ़ा है
जो भी साइंस जाना है उसी पे क्वेश्चन आता है, जो कि सबके लिए ये सबके लिए प्रिपरेबल है। तो अभी देखिए वो साइंस, अगर मुझे साइंस पसंद नहीं है इसलिए मैं साइंस को छोड़ दूं, तो यूपीएससी क्या सोचेगी? यूपीएससी तुमको छोड़ देगी। क्लियर? तो यूपीएससी क्या देखती है, तुम्हारे पास पेशेंस है कि नहीं। एक आधा सब्जेक्ट तुमको पसंद नहीं है, उस सब्जेक्ट को तुम इंटरेस्ट नहीं दे रहे, इंटरेस्ट से नहीं ले रहे, या उस सब्जेक्ट को आप लाइक नहीं कर रहे, तो इसका मतलब है तुम्हारा तुम्हारे पास पेशेंस नहीं है उस सब्जेक्ट को अपनाने के लिए। क्लियर? गेटिंग? तो बोले तो क्या है? हेलो सर, बोलिए बोलिए। हेलो, हाँ सर, आपकी आवाज आ रही है, बोल सकते हैं। जी जी, तुम पकड़। तो हेलो, देखिए अभी मैं ये बोल रहा था कि एग्जाम के लिए अपना स्वभाव मैटर करता है, जो कि अपना नॉलेज नहीं। तो स्वभाव बोले तो तुम्हारा पेशेंस, अगर बीए है तो आपको साइंस पढ़ना है। साइंस वाले को हिस्ट्री पसंद नहीं आता है, लेकिन हिस्ट्री पसंद नहीं आता है बोल के उसको छोड़ नहीं दे सकता है, छोड़ के दिया तो यूपीएससी भी उसको छोड़ देगी। बोले तो जो चीज हमको पसंद नहीं उसमें पसंद का करने के लिए, उसको उसको अपना बनाने के लिए जब हम टाइम देंगे, दैट टाइम इज नथिंग बट योर पेशेंस। जब हम पेशेंस से उसको पढ़ेंगे तो सब्जेक्ट तुम्हारा बनेगा। अगर वो सब्जेक्ट तुम्हारा बन गया तो उस सब्जेक्ट रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएंगे वो तुम टैकल कर सकोगे। बोले तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली यहाँ पे क्या आ रहा है, तो तुम्हारा पेशेंस आ रहा है। पेशेंस बोले तो तुमको टाइम देना है। सेकेंड चीज देखिए, जब दो बच्चे, अभी दूसरा एक स्वभाव का बात बताता हूँ, दो बीए ग्रेजुएट है, एक आईएएस, एक समझो एक कोई तो तहसीलदार बन गया है, और एक दूसरा ऐसे ही जनरल, ऐसे उसको कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम नहीं दी थी, कुछ नहीं था, वो ऐसे ही रह गया। दोनों शॉपिंग करने जा रहे हैं, जब शॉपिंग मॉल में जा रहे हैं तो तहसीलदार को सब पहचान लेंगे, सब उसको हाय हेलो बताएंगे, बोलेंगे। उससे क्या होएगा कि जो बना नहीं है तो उसको क्या है, थोड़ा एक इंसल्ट फीलिंग लगेगा। तो इंसल्ट फीलिंग से क्या रहेगा, तो इंसल्ट फीलिंग लगना जस्ट फील टू समथिंग, बोले तो सेंसिटिव, तो उसका सेंसिटिव जागरूक हो गया, तो उससे क्या रहेगा, वो जिद, उसमें जिद निर्माण हो जाएगी, और वो क्या करेगा, वो सोचेगा नहीं, अगर ये तहसीलदार होके इसको इतने सारे लोग सैल्यूट कर रहे हैं, इतने सारे लोग उसको मान सम्मान दे रहे हैं, तो मैं अगले साल डेप्यूटी कलेक्टर बन के आऊंगा, तो इससे ज्यादा लोग मुझे ज्यादा पहचानेंगे, तो उसमें क्या हो, खुन्नस निर्माण होगी, बराबर। तो अगले साल क्या, उसके लिए क्या हो, प्रिपेयर करेगा, प्रिपेयर करेगा बोले तो क्या, वो पढ़ाई करेगा, और वो पढ़ाई करते वक्त जो रास्ता है उस रास्ते पे बहुत सारे सब्जेक्ट है, अभी जो मैं बोला हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी, साइंस, ये सारे सब्जेक्ट के खड्डे हैं, बराबर। उस खड्डों में से जाना है, कई खड्डे उसको पसंद है, कई खड्डे उसको पसंद नहीं है, लेकिन पसंद है या नहीं है सबके लिए उसको टाइम देना है। टाइम देना बोलते तो उसका पेशेंस उसको दिखाना है। अगर ये सारे सब्जेक्ट को पेशेंस से जाएगा तो एट द एंड क्या हो जाएगा, सारे सब्जेक्ट उसको हेल्प करेंगे टू क्रैक द एग्जाम, बराबर। तो मुझे ये बताना है कि इस एग्जाम में पास होने के लिए आपका स्वभाव बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर? तो दूसरी बात है, एग्जाम में जो सिलेबस है तो क्या होता है, तो 10th या 12th स्टैंडर्ड तक का तुम्हारा जो भी तुमने पढ़ा है वही चीजों पे आपके क्वेश्चन पूछेंगे। तो अब ये क्वेश्चन पूछेंगे कैसे, बराबर, कौन से क्वेश्चन होते हैं और कैसा क्वेश्चन होता है। देखिए ये जो एग्जाम है लाइव एग्जाम है, ये कोई ट्रेडिशनल एग्जाम नहीं है, जो कि हम यूनिवर्सिटी की एग्जाम होती है उस टाइप की एग्जाम नहीं है। लेकिन ये एग्जाम का क्या होता है कि लाइव होते तो जो डे टू डे लाइफ में जो हैपनिंग थिंग्स होती है, जो चीजें हो रही है, उस चीजों पे ही क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, और उस चीजों का, उस न्यूज का एप्लीकेशन हमको इस हिस्ट्री में, ज्योग्राफी में, पॉलिटी, इकोनॉमी में देना पड़ता है। क्लियर? अभी फॉर एग्जाम्पल बोले तो हमको क्या करना है कि जो पेपर सेटर है वो पेपर कैसा सेट करने वाला है, व्हाट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन ही इज आस्किंग, ये जब आपको समझ में आएगा, अगर ये पहले अटेम्प्ट में समझ में आ रहा है तो पहले अटेम्प्ट में आप क्रैक कर डालोगे, अगर ये तुमको सेकेंड अटेम्प्ट में समझ में आ रहा है तो सेकेंड अटेम्प्ट में क्रैक करोगे, अगर ये थर्ड अटेम्प्ट में समझ में आ रहा है तो थर्ड अटेम्प्ट में सब क्रैक करोगे। कई बच्चों को फर्स्ट अटेम्प्ट में समझ में आता है इसलिए फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्रैक कर देते हैं,
तो क्वेश्चन कैसा पूछता है देखो, हम हिस्ट्री पढ़ते हैं, ज्योग्राफी पढ़ते हैं, सिविक्स पढ़ते हैं, इकोनॉमी पढ़ते हैं, बराबर। ये कितना भी पढ़ा, ये पढ़ने के बाद, कितना पढ़ने के बाद भी वो कॉन्फिडेंस नहीं आता है हमको कि कौन सा क्वेश्चन पेपर सेटर पूछने वाला है, क्या सेटर पूछने वाला है, ये हमको क्लियर नहीं होता है। जब तक क्वेश्चन सेटर है ना, क्वेश्चन पेपर सेट करने वाला जो पेपर सेटर है उसके दिमाग पे क्या चल रहा है, जब तक हमको समझ में नहीं आएगा तब तक हम एग्जाम क्रैक नहीं कर पाएंगे, क्लियर। तो इसके लिए क्या है, ये जो हमने बोला कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, सिविक्स, ये सारे सब्जेक्ट को मैं क्या नाम देता हूँ, डेड मटेरियल। ये सब्जेक्ट एक बार दो बार पढ़ लिया, उसका नोट्स बना दिया, बराबर। वो नोट्स बनाने के बाद करंट अफेयर्स आता है, जो डे टू डे लाइफ में करंट अफेयर तो आपको समझ में आता है कि प्राइम मिनिस्टर कौन है या प्रेसिडेंट कौन है, आपके लिए मैं इजी लैंग्वेज में बात है, इजी इजी एग्जांपल दे रहा हूँ, या कोई बुक्स है उसका ऑथर पूछ सकता है, गवर्नर कौन बने उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछ सकता है, क्लियर। कोई समिट होता है, बराबर, कमीशन आता है, कोई डेलीगेट हमारे इधर आते हैं, हमारे डेलीगेशन उधर जाता है, फॉरेन में जाता है, उससे रिलेटेड बहुत सारे एक्ट एक्ट होते हैं, ये सारी चीजें, या कोई स्पोर्ट्स की इवेंट्स होती है, वो स्पोर्ट्स के इवेंट में क्या हुआ, कौन जीता विजेता बना, ये सारी चीजें जो होती है, ये सारे हम जो न्यूज चैनल में भी देखते हैं, न्यूज पेपर में भी पढ़ते हैं, ये सारी बातों को हम क्या बोलते हैं, करंट अफेयर्स। ये करंट अफेयर्स का अप्लीकेशन हमको उस डेड मटेरियल में देना है। डेड मटेरियल बोले तो कौन सा है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी, साइंस, ये सारे हमारे डेड मटेरियल हो गए। तो ये सारे डेड मटेरियल का कनेक्टिविटी, कनेक्शन हमको ये करंट के साथ करना है। तो कैसा करेंगे, फॉर एग्जाम्पल एक न्यूज लेता हूं मैं, तो न्यूज, उस न्यूज बोले तो करंट होगी, इस न्यूज का अप्लीकेशन हमारे सब्जेक्ट में देना है। क्यों देना है, क्योंकि हम सब्जेक्ट कितना भी पढ़ा तो हमको कॉन्फिडेंस आया क्या, नहीं आया, कौन सा क्वेश्चन आने वाले क्लियर हो रहा है क्या, नहीं हो रहा है। तो एक क्लियर होने के लिए, क्योंकि पेपर सेटर है जो है वो यही देखता है, ये बच्चे ने जो हिस्ट्री पढ़ा है, इस हिस्ट्री का आज के डेट में क्या अप्लीकेशन है, इसको देने आता है कि नहीं, वही चेक करने वाला, क्लियर। और ये जो अप्लीकेशन देने वाले बच्चे 1-2% होते हैं, या 1-2% बच्चों में रियल कॉम्पिटिशन चलता है, ओके। तो हमको ये 1-2% बच्चों में फर्स्ट साल में, फर्स्ट अटेम्प्ट में ही अगर एंट्री मार दी तो उसी अटेम्प्ट में हम एग्जाम क्रैक भी कर सकते हैं। तो देखिए पेपर सेटर क्वेश्चन कैसा सेट कर रहा है, करंट और डेट दोनों को कनेक्ट करके क्वेश्चन सेट कर रहा है। अभी मैं एक एग्जांपल देता हूँ, समझ लीजिए करंट से रिलेटेड एक सिंपल है ना, आपका इंटरेस्ट समझो पॉलिटिक्स में है। अभी गुजरात न्यूज, क्या बोला मैं, एक गुजरात का इलेक्शन, गुजरात स्टेट का इलेक्शन चल रहा है, समझो हम डेली वो न्यूज में पढ़ रहे हैं, 6-7 महीने कंटिन्यूस कैंपेन चालू है, अलग अलग पार्टी के नेता अगर कैंपेनिंग कर रहे हैं, हम डेली न्यूज में हम उसको देख रहे, पढ़ रहे, सुन रहे। तो ये न्यूज में क्या आ रहा है, तो गुजरात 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 इलेक्शन, तो ये समझो ये तुम्हारा करंट हो गया। इस करंट का एप्लीकेशन हमको हिस्ट्री में देना है, ज्योग्राफी में देना है, पॉलिटी में देना है, इकोनॉमी में देना है, साइंस में देना है, वो कैसा देना है, क्लियर। इसका कनेक्टिविटी हमको इस सब्जेक्ट से करना है। ये सारे सब्जेक्ट को मैंने क्या बोला, डेड मटेरियल, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, ये सारे डेड का करंट के साथ हमको कोऑर्डिनेशन करना है। तो अभी मैं करके देता हूं। देखिए करंट का दो पार्ट होता है, करंट अफेयर दो पार्ट में डिवाइड होता है, एक होता है प्योर करंट और दूसरा होता है अप्लाइड करंट। प्योर करंट बोले तो जो न्यूज है उस न्यूज पे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछना, और अप्लाइड करंट बोले तो उस न्यूज का अप्लीकेशन है डेड सब्जेक्ट को, है ना, डेड मटेरियल को लगाना। तो पेपर सेटर क्या करता है, एक तो डायरेक्ट प्योर करंट पे जाएगा, अगर उसको लगा नहीं डायरेक्ट नहीं जाना हमको, तो इनडायरेक्टली हमको डेड मटेरियल पे क्वेश्चन पूछना है, इस करंट की कनेक्टिविटी और डेट्स के साथ करते हैं, तो वो भी कर सकता है, ठीक है। तो प्योर पे क्या आ सकता है, तो एक गुजरात का इलेक्शन कमिश्नर कौन है, गुजरात के गवर्नर कौन है, गुजरात के अभी के सीएम कौन है, ये सारी चीजें क्या होती है, प्योर करंट में चली जाएगी। तो
तो अप्लाइड करंट क्या होता है? तो ये जो न्यूज है गुजरात इलेक्शन की, ये गुजरात इलेक्शन का न्यूज का एप्लीकेशन हमको इंडियन हिस्ट्री को देना है, इंडियन इकोनॉमी देना है, इंडिया की पॉलिटी को देना है जिसको हम सिविक्स बोलते हैं, इंडिया के साइंस को देना है जो हम इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर करते हैं सारे सब्जेक्ट। तो हम एक एग्जाम्पल लेके शुरुआत करेंगे हिस्ट्री से। हम हिस्ट्री में क्या, हिस्ट्री क्या है, रेफरेंस पढ़ा है, स्टेट बोर्ड या एनसीईआरटी के बुक्स पढ़े हैं, इतना एक नहीं दो बार पढ़ा है, उसके बाद उसका रिवाइज किया है, नोट्स बनाए, तो भी हमको कॉन्फिडेंस आया कि हिस्ट्री में क्या क्वेश्चन पूछ रहे हैं, नहीं। तो अभी मैं ये बता रहा हूं कि ये गुजरात का रिलेटेड, गुजरात रिलेटेड हिस्ट्री में कौन सा क्वेश्चन सेट हो सकता है, दो बार पढ़ा कॉन्फिडेंस नहीं आया। अभी तो डायरेक्ट हम कनेक्टिविटी कैसे लगाते हैं, देखो देखिए हम हिस्ट्री में पढ़े बहुत सारे पंडित नेहरू जी, गांधी जी, अंबेडकर, बराबर, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल रिलेटेड बहुत सारी चीजें पढ़े हैं, एंसेंट इंडिया पढ़ा है, मेडियल इंडिया पढ़ा है, इतना सारा हिस्ट्री पढ़ने के बाद क्या क्वेश्चन आ रहा है कॉन्फिडेंस नहीं है, पता नहीं। तो ये कैसा पता चला, पता लगाने का, देखो अभी इतना सारा हिस्ट्री पढ़ने के बाद क्वेश्चन पेपर से पूछने के चांसेस क्या हो सकता है, तो गांधी जी पे क्वेश्चन आएगा, सरदार पटेल पे क्वेश्चन आने के चांसेस है, विट्ठल भाई पटेल पे क्वेश्चन आने के चांसेस है। क्यों? इतना सारा आपने अंबेडकर पढ़ा, टिलर पढ़ा, आगरकर पढ़ा, बहुत सारा एंसेंट मेडियल सब पढ़ा, तो भी तीन पर्सनैलिटी पे क्वेश्चन आने का क्यों चांसेस है? क्योंकि सारे पर्सनैलिटी रिलेटेड गुजरात, बिलोंग्स टू द गुजरात, एंड गुजरात इज इन न्यूज, गुजरात क्या है, न्यूज में, इसलिए तीन पर्सनालिटी को हमने क्या किया, टिक कर लिया अपने नोट्स में का जो पढ़ा है उस एरिया में जाके उसको टिक किया, क्लियर। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन आने के ज्यादा चांसेस है। अभी समझो हम ज्योग्राफी में जा रहे हैं, ज्योग्राफी में बहुत सारे हम रिवर सिस्टम वगैरह बहुत सारा पढ़ते हैं, प्लेन, प्लेट्यूज, रिवर्स, क्रॉप्स, इंडस्ट्रीज, बहुत सारी चीजें, रोड, रेलवे, जो भी है, टूरिज्म, सब पढ़ते हैं। इतना सब पढ़ने के बाद ज्योग्राफी में क्या क्वेश्चन पूछने का चांसेस है, पेपर सेटर के दिमाग में क्या चल रहा है, कौन सा क्वेश्चन सेट करने का चल रहा है, तो हम ये बोल सकते हैं कि समझो एक एग्जांपल लेंगे, ज्योग्राफी में हमने रिवर पढ़ा है, कितनी सारी रिवर है, बहुत सारी रिवर्स है इंडिया में, गंगा है, ब्रह्मपुत्र है, सिंधु है, झेलम है, चिनाब है, रावी है, ब्याज है, सतलज है, रामगंगा है, गोमती है, घाघरा है, गंडक है, कोसी है, महानदी है, गोदावरी है, कृष्णा है, बहुत सारी नदी है। नदी पे क्या क्वेश्चन पूछते हैं, उसका सोर्स ऑफ ओरिजिन, उसकी ट्रिब्यूटरी, डैम ऑन इट्स कोर्स, डिस्प्यूट रिलेटेड विद दैट रिवर, ऐसे बहुत सारी चीजों पे क्वेश्चन पूछ सकता है। इतनी सारी नदियों का इतना सारा ध्यान में कैसे करेंगे, तो ऐसा करके भी हमारे को कॉन्फिडेंस आने वाला है नहीं, इसलिए एक गुजरात जो न्यूज में है इसकी कनेक्टिविटी हम ये ज्योग्राफी के रिवर्स को लगा सकते हैं। इतनी सारी गंगा ब्रह्मपुत्र पढ़ी हमने, लेकिन क्वेश्चन किस पे आया, Which of the following river crosses two times Tropic of Cancer? तो कर्कवृत्ताला दोन वेळेस वळसा घालून जाणारी खालीलपैकी कोणती नदी आहे? हे क्यों पूछा? वो कौन सी नदी है? वो इतनी सी नदी है, उसका नाम है मही। क्यों इतनी सी मही पे क्वेश्चन पूछा? क्योंकि मही रिलेटेड, मही बिलोंग्स टू गुजरात एंड गुजरात इज इन न्यूज। तो हमने इतना गंगा, इतना ब्रह्मपुत्र, इतना सिंधु पढ़ के कुछ फायदा हुआ क्या? नहीं। दो दो बार, तीन तीन बार पढ़ा, लेकिन छोटी सी नदी कौन सी पूछी? मही। क्यों? गुजरात। क्यों? गुजरात इज इन न्यूज। तो वही जैसा मही है, साबरमती है, नर्मदा है, तापी है, बराबर, तो नर्मदा, तापी, मही, ये जो गुजरात रिलेटेड न्यूज है, ये सारी न्यूज को हम क्या कर सकते हैं, ये जो सारा रिवर्स है, ये सारे रिवर्स को हम क्या कर सकते हैं, अपने नोट्स में जाके टिक कर देना, और यही रिवर्स से रिलेटेड 101% जो पेपर सेटर है वो क्वेश्चन पूछने के चांसेस है, ठीक है। तो ऐसे ही अभी समझो तुम पॉलिटी पढ़ते हो, सिविक्स, तो सिविक्स में बहुत सारे आर्टिकल्स होते हैं, कलम बड़े सस्ता, तो उसको देखिए हम आर्टिकल वन, आर्टिकल टू बहुत सारे पढ़ते हैं, सिटीजनशिप रिलेटेड आर्टिकल्स है, तुम्हारे फंडामेंटल राइट्स रिलेटेड आर्टिकल्स है, बराबर, डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी रिलेटेड आर्टिकल्स होते हैं, गवर्नर से रिलेटेड होता है, तुम्हारे पार्लियामेंट से रिलेटेड आर्टिकल्स होते हैं, इतने सारे आर्टिकल्स पढ़ के हमारे दिमाग में
कितना ही पढ़ा तो कॉन्फिडेंस है कि क्या कौन सा क्वेश्चन पूछने वाला है तो नहीं है, तो कॉन्फिडेंस हमको आ सकता है जिस वे से मैं जा रहा हूँ उस वे से आप जाओगे तो क्या हो सकता है, तो क्वेश्चन ये पूछ सकता है, इतने सारे आर्टिकल पढ़ा लेकिन क्वेश्चन पूछा विच ऑफ द फॉलोइंग आर्टिकल रिलेटेड विथ इलेक्शन कमीशन, क्या बोला विच ऑफ द फॉलोइंग आर्टिकल इज रिलेटेड विथ द इलेक्शन कमीशन, क्यों यही आर्टिकल पूछा, इतने सारे फंडामेंटल राइट्स के आर्टिकल वगैरह थे वो छोड़ के इसने इलेक्शन का ही आर्टिकल क्यों पूछा, क्योंकि गुजरात इलेक्शन ये जो दो वर्ड है इस ये दो वर्ड हम हर घड़ी न्यूज में हम डेली सुन रहे हैं, तो इसलिए वो इलेक्शंस को पकड़ लिया पेपर सेटर ने और इलेक्शंस रिलेटेड ही आर्टिकल उसने पूछ लिया, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछ सकता है, इलेक्शन का आर्टिकल पूछ सकता है, इलेक्शन कमिश्नर का आर्टिकल पूछ सकता है, उसके फंक्शन रिलेटेड आर्टिकल पूछ सकता है, नहीं तो क्वेश्चन ये भी हो सकता है विच अमंग द फॉलोइंग इज नॉट अ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ द इंडिया वगैरह पूछ सकता है, तो बहुत सारी पर्सनैलिटी हम पढ़ते हैं उसमें से एकाधी पर्सनैलिटी जो हमको लगती है ये इलेक्शन कमिश्नर नहीं है उससे क्वेश्चन पूछ सकता है, तो इलेक्शन जो वर्ड है उसका ही खेल इधर हमको खेलना है पॉलिटी में, दैट इज इन सिविक्स। ऐसा ही समझो हम हिस्ट्री पढ़ते हैं, तो हिस्ट्री पढ़ते हैं तो बहुत सारे बीए बीकॉम के बच्चों को लगता है कि साइंस वाले इंजीनियरिंग वाले बच्चों का साइंस सॉरी हिस्ट्री नहीं साइंस बोला, तो इन बच्चों का साइंस वाले बच्चों का या इंजीनियरिंग वाले या मेडिकल वाले बच्चों का हिस्ट्री साइंस बहुत तगड़ा रहता है और बीए बीकॉम वाले बच्चों का साइंस अच्छा नहीं रहता है, तो इनको ये गलत फहमी होती है कि हमारा साइंस बहुत अच्छा नहीं है स्ट्रॉन्ग नहीं है तो हमारी साइंस के मार्क्स जा सकते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं हो सकता है क्योंकि यूपीएससी या एमपीएससी कोई भी नॉन साइंस ग्रेजुएट पे कभी अन्याय नहीं करती, क्योंकि साइंस पे जो क्वेश्चन पूछते हैं तो 50% क्वेश्चन तो अप्लाइड साइंस पे होता है और 50% क्वेश्चन जो होते हैं वो प्योर साइंस पे होता है, तो प्योर साइंस भी क्या होता है वो क्या ग्रेजुएशन लेवल का नहीं होता है, तुम्हारा 10th स्टैंडर्ड तक जो हमने साइंस पढ़ा है उसी साइंस रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो प्योर में तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा 10th स्टैंडर्ड तक का तुमको साइंस पढ़ने के लिए, तो रिमेनिंग जो अप्लाइड साइंस है उसका इस साइंस के साथ हमको एप्लीकेशन भी देना होता है, तो वो होता है तुम्हारा करंट रिलेटेड, क्लियर। तो अभी जो करंट का एप्लीकेशन साइंस के साथ हमको देना है तो कैसा है देखो, अभी साइंस में तो एक आधा इंजीनियरिंग वाला बच्चा है उसका न्यूटन्स लॉ बायल्स लॉ चार्ल्स लॉ ये बहुत सारे लॉज वो पढ़ा होता है उसको बहुत सारा साइंस अच्छा आता है, मेडिकल वाला एक आधा स्टूडेंट होता है उसका एनाटॉमी वगैरह बोलता है तो अपने शरीर के अंदर की सारी चीजें उसको पता होती है, तो नर्वस सिस्टम क्या होता है स्केलेटन सिस्टम क्या होता है सर्कुलेटरी सिस्टम क्या होता है ये बहुत वो जानता है, जब वो पढ़ाई करता है उसके पढ़ाई करते हुए उसके बाजू में अगर बीए या बीकॉम वाला बच्चा बैठा रहता है तो वो देख के ही अड़ा हो जाता है, उसको बहुत ये लगता है यार इसको कितना साइंस आता है मुझे कुछ भी नहीं आता है, तो मुझे एक ही बोलना है बीए या बीकॉम के बच्चों को ऐसा कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं, उसको साइंस आता है उसके फील्ड रिलेटेड उसके ग्रेजुएशन रिलेटेड की बातों से रिलेटेड, उतना साइंस उतना गहरा साइंस इधर यूपीएससी एमपीएससी में पूछा नहीं जाता, तो अगर वो कितना भी किया है तो उसके मार्क्स और आपके मार्क्स उतने ही आने वाले, मैं तो ये बोलता हूँ बीए बीकॉम वाले बच्चों का जो साइंस रिलेटेड क्वेश्चन है उसके क्वेश्चन के वो ज्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकता है, अगर उसको ये पेपर सेटर के दिमाग में क्या चल रहा है अगर वो समझ में आ जाए तो, वही चीजें मैं बताने इधर आया हूं। देखिए अभी क्या क्वेश्चन आएगा, तो इतना तुमने बॉयल चार्ल्स न्यूटन सब पढ़ा है बीएससी वाले इंजीनियरिंग वाले मेडिकल वाले, लेकिन बीए वाला बच्चे ने तो कुछ पढ़ा ही नहीं, वो तो सिंपल सा 10th स्टैंडर्ड तक नॉर्मल ऊपर ऊपर पढ़ा है, तो एकदम कंफ्यूज होता है, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं, वो सिंपल सा मैं जो बोल रहा है इस रास्ते से जाएगा, सिंपल सा देखेगा यार साइंस है गुजरात और साइंस का कनेक्टिविटी क्या हो सकता है, उसके दिमाग में पहला एक क्वेश्चन आना होता है गुजरात की ऐसी साइंस रिलेटेड कोई पर्सनैलिटी है क्या, तो गुजरात रिलेटेड साइंस की पर्सनैलिटी होती है विक्रम साराभाई, कौन है विक्रम साराभाई, वो बेचारे बीए बीकॉम वाले बच्चा क्या किया, तो विक्रम साराभाई जो उसके नोट्स में था वो नोट्स में गया विक्रम साराभाई को टिक किया वही पढ़ के वो डायरेक्ट एग्जाम में गया और उसको जाके देख रहा है तो उसमें डायरेक्ट विक्रम साराभाई रिलेटेड क्वेश्चन पूछा है, और यही इंजीनियरिंग वाला या बीएससी वाला या मेडिकल वाला बच्चा
ये इस वे से करंट का और डेड के साथ कोरिलेट न करता न करने की वजह से वो विक्रम साराभाई तक पहुंचा नहीं। अगर विक्रम साराभाई वो पढ़ा नहीं है तो बिना पढ़ाया अगर वो चीज कोई चीज आपने पढ़ी नहीं है तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन आएगा तो वो सॉल्व करेगा क्या? नहीं करेगा। इसलिए इंजीनियरिंग वाला या साइंस बीएससी वाला या मेडिकल वाला बच्चे का एक क्वेश्चन का आंसर गलत हो सकता है लेकिन बीए बीकॉम वाले बच्चे का आंसर बराबर आ सकता है। क्यों? उसने वो क्या किया था, प्रेडिक्ट किया था विक्रम साराभाई को। तो वैसा ही एग्जाम क्या है, तुम्हारी प्रेडिक्शन बहुत स्ट्रांग होने की है। एट द एंड मैं वर्ड यूज कर रहा हूँ प्रेडिक्शन, नॉट एनालिसिस। एनालिसिस यूनिवर्सिटी के एग्जाम में ये वर्ड अच्छा चलता है, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में प्रेडिक्शन ये वर्ड अच्छा रहेगा। बहुत सारे लोग कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी बोलते हैं एनालिसिस एनालिसिस, तो मैं क्या बोलूँ उससे रिलेटेड, मुझे अच्छा नहीं लगता। क्योंकि एनालिसिस बोले तो क्या है, गए साल समझो एक शॉर्ट नोट पूछा है गंगा नदी, इस साल पूछ लेगा सिंधु नदी या गोदावरी नदी, ये तुम्हारा एनालिसिस हो सकता है यूनिवर्सिटी में शॉर्ट नोट में। लेकिन यूपीएससी या एमपीएससी में ऐसा एनालिसिस नहीं होएगा, यहाँ पे प्रेडिक्शन होएगा। अगर ये साल गंगा नदी न्यूज में है तो गंगा रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा, अगर अगले साल भी समझो गंगा न्यूज में रहेगी तो गंगा से क्वेश्चन पूछेगा, अगर गंगा न्यूज में नहीं गोदावरी न्यूज में आ रही तो गोदावरी रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा। बोले तो क्या है, तो ये एग्जाम जो है लाइव एग्जाम, बोले तो करंट रिलेटेड है, तो करंट एक करंट करके भी कुछ फायदा नहीं है, तो प्योर करंट का एक क्या है 20% 30% क्वेश्चन आएगा, लेकिन रिमेनिंग 70% जो प्योर करंट का अप्लीकेशन ही हमको इधर देना है। क्या करना है, प्योर करंट का अप्लीकेशन ही हमको देना है, जो मैं अभी बोला, जो कि पेपर सेटर के दिमाग में जो चल रहा है उस दिमाग को हमको तोड़ना है फोड़ना है, उसके दिमाग में जो चक्र चालू है वो चक्र हमको भेदना है। ये जो चक्र जो भेदेगा, ये जो चक्र तोड़ के अंदर जाएगा वही एग्जाम क्रैक करेगा। इसलिए इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए बहुत बड़ा ग्रेजुएट बहुत बड़ा हाईफाई इंजीनियर डॉक्टर होने की कोई जरूरत नहीं है, आप भी एग्जाम क्रैक कर सकते हो। ठीक है, अभी देखिए एग्जाम रिलेटेड पढ़ाई कैसी हो, बराबर हाउ टू प्रिपेयर। तो एग्जाम पढ़ाई करने के लिए देखिए क्या मांगता है, तो अपना दिमाग माइंड की जरूरत है, बराबर ना। हम अभी इतने सारे लोग अभी कनेक्टेड हुए हैं, एक कौन सी चीज से रिलेटेड, कोई लेबर वर्क के लिए नहीं, दिमाग का काम है, दिमाग से रिलेटेड आए, बराबर ना। तो दिमाग दैट इज माइंड, माइंड बोले तो ब्रेन, ब्रेन में क्या होता है, तो सेल्स होता है। तो अपना जो शरीर है, अपना शरीर अबाउट 60,00,000 करोड़ सेल्स से बना है। कितना? अबाउट 60,00,000 करोड़ सेल्स से। या अलग अलग सेल से क्या होता है, तो टिश्यूज बनते हैं, बोले तो पेशी, सेल दैट इज पेशी और टिश्यू दैट इज ऊती। तो पेशी पासून ऊती, ऊती पासून अवयव, अवयवापासून शरीर, शरीरापासून माणूस या कोणताही प्राणी। वही इंग्लिश में क्या होता है, तो सेल्स, सेल से बनता है टिश्यू, टिश्यू से बनता है ऑर्गन, ऑर्गन से बनती है बॉडी, बॉडी से बनता है कोई भी एक एनिमल, दैट इज हम बन सकते आदमी। तो हमारा जो जो शरीर है अबाउट 60,00,000 करोड़ सेल से बना है, हर एक सेल का अलग अलग फंक्शन होता है। अपने हड्डी की सेल से वो हमारे सपोर्ट के लिए होती है, हमारी ब्रेन की भी सेल से हमारी मेमोरी रिलेटेड काम करती है, हमारे WBC है, RBC है, जो कार्डियक सेल्स है। तो अलग अलग सेल्स हमने देखा है, तो हर एक सेल का अलग फंक्शन बताया। तो ब्रेन का सेल्स का मेमोरी का फंक्शन है, मेमोरी बोले तो माइंड का फंक्शन है। तो कोई भी सेल को चलने के लिए या कोई भी गाड़ी चलने के लिए फ्यूल की जरूरत होती है। क्या बोला? फ्यूल की जरूरत होती है। तो हमारे जो शरीर में सेल्स है उसको चलने के लिए उसको भी एक फ्यूल मांगता है, दैट फ्यूल इज इन द फॉर्म ऑफ ब्लड। तो ये जो सेल किससे चलेगी? ब्लड से चलेगी, अगर उसको ब्लड मिलेगा तो चलेगी। ठीक है, तो ये माइंड, तो माइंड की बोलते हो मेमोरी की सेल्स, समझो वो इस एक 1,00,000 करोड़ सेल्स, उसमें अपने माइंड की 1,00,000 करोड़ सेल्स है, उसमें एक सेल की मेमोरी कैपेसिटी है 80 GB, बोले तो 1,520,000 गाना लोड हो जाएगा, मगअप हो जाएगा, एक भी सेल हमारे भेजे का माइंड का हम इस्तेमाल करेंगे, यूटिलाइज करेंगे तो। ठीक है, लेकिन वो यूटिलाइज नहीं हम प्रॉपर कर सकते, इसलिए सारा प्रॉब्लम होता है। क्लियर? तो उसका यूटिलाइज करना, बोल तो माइंड का यूटिलाइज करना है हमको, तो माइंड का यूटिलाइज करना ही
बोले तो कैसा करना है, इसलिए सबसे पहले माइंड क्या चीज होती है वो समझना जरूरी है। क्या है माइंड, क्या चीज होती है वो समझना जरूरी है। माइंड जो होता है उसमें दो पार्ट होता है, एक कॉन्सियस माइंड होता है और एक सबकॉन्सियस माइंड होता है। तो कॉन्सियस और सबकॉन्सियस माइंड, ये दो माइंड में फर्क क्या है? कॉन्सियस माइंड जो होता है वो टेम्पररी माइंड होता है, सबकॉन्सियस माइंड होता है वो परमानेंट माइंड होता है। क्लियर? और ये कॉन्सियस जो टेम्पररी माइंड है 10% वैल्यूम में होता है, और सबकॉन्सियस माइंड जो है 90% वैल्यूम वाला है जो कि वो परमानेंट माइंड है। क्लियर? और दूसरी बात यह है, ये जो कॉन्सियस माइंड है जो 10% वाला टेम्पररी माइंड है, ये ही माइंड अपने सारे काम वही करता है। खाना खाने के लिए वही बोलता है, पढ़ाई करने का काम वही करता है, स्कूल जाने का काम वही करता है, रोने के लिए वही करता है, वही रुलाता है, हंसने का काम वही करता है, झगड़ा करने का काम वही करता है, जोक करने का काम वही करता है। बोल तो जन्म से लेके आज तक आपने जो भी एक्टिविटीज किए, जो भी काम किए, वो सारे काम अपने कॉन्सियस माइंड ने किया है। इसने किया है तो अपने कॉन्सियस माइंड ने किया है। लेकिन उसका प्रॉब्लम क्या है, जो कुछ करता है वो भूल जाता है, जो कुछ करता है वो भूल जाता है। क्लियर? तो लेकिन परमानेंट माइंड कैसा है, 90% वैल्यूम वाला, वो जो कुछ करेगा वो परमानेंट उसके पास रखेगा। क्लियर? जो कुछ वो करेगा वो परमानेंट उसके पास वो रखेगा। ठीक है, तो क्या होता है कि हम कॉन्सियस माइंड जो कर रहा है वो भूल जा रहा है, तो हमको ये जो भी इंफॉर्मेशन है, फॉर एग्जांपल स्टडी रिलेटेड कुछ आप पढ़ रहे हैं, तो आपके दिमाग में ज्यादा टाइम परमानेंटली आपके दिमाग पे उसको होना है, तो आपको क्या करना है, तो उसको सबकॉन्सियस माइंड में भेजना है। भेजने वाला कौन है, तो कॉन्सियस माइंड भेजना है। तो कॉन्सियस माइंड भेजेगा कभी, तो एक कॉन्सियस और सबकॉन्सियस के बीच में एक दरवाजा है, और उस दरवाजे का जो चाबी है वो कॉन्सियस के पास। जब तक वो दरवाजा कॉन्सियस खोलेगा नहीं, ताला खोलेगा नहीं, तब तक वो इंफॉर्मेशन, तब तक वो फैक्ट सबकॉन्सियस में जाएगी नहीं। क्लियर? एक बार सबकॉन्सियस तो परमानेंट तुम्हारी हो गई। देखिए मैं एक डायलॉग बताता हूं, जिसको लगा डाला तो आपका आंसर आएगा लाइक झींगा लाला। ये दिल मांगे तो डायरेक्ट आंसर क्या करोगे आप, ये दिल मांगे मोर, राम नाम सत्य है। क्लियर है ना? ये जो मैं डायरेक्ट जिसको लगा डाला बोला, तो आपने डायरेक्ट आंसर क्या दिया, लाइक झींगा लाल। सोच के बोला क्या, नहीं बोला। ये किसने बोला, तुम्हारे सबकॉन्सियस माइंड ने बोला। क्यों बोला, क्योंकि कॉन्सियस माइंड ने उसको भेजा था उसके पास, वो दरवाजा खोला था। क्यों खोलता है, कभी खोलता है। तो एक कॉन्सियस माइंड जो है ना वो हट्टी है, बहुत ही अलग विचित्र है। जब और उसको एक समय में एक टाइम पे एक ही काम करने की आदत होती है। अब एक टाइम में एक काम करेगा तब वो खुश रहेगा, जब वो खुश रहेगा तभी वो दरवाजा खोलेगा। लेकिन वो एक टाइम में एक काम करते वक्त वो काम में उसका इंटरेस्ट होना मांगता है, उसमें उसकी जिज्ञासा होनी मांगती है। जब तक उस काम में इंटरेस्ट लेगा हो, जब तक वो काम में जिज्ञासा से जाएगा, तब तक ही वो खुश रहेगा। जब तक वो खुश रहेगा तब तक वो दरवाजा खुला रखेगा। जब वो दरवाजा खुला है तो समझ लेने का वो सारी चीज सबकॉन्सियस माइंड ने देख ली, और जब एक बार सबकॉन्सियस माइंड ने वो चीज देख ली है तो परमानेंट तुम्हारे दिमाग में बैठ गई। फॉर एग्जाम्पल समझो, 10 साल पहले 5 साल पहले आपने कोई हिंदी पिक्चर देखी है, या मराठी कोई सैराट जैसी कोई फिल्म देखी है, और आज अपने टीवी सेट पे वो फिल्म चालू है, तो वो सीन अगली सीन आने से पहले अपन डायरेक्ट बोलते हैं, इसके आगे ये आने वाला है, इसके आगे ये आने वाला है। ये जो हम बोलते हैं इसके आगे क्या आने वाला है, उसका जो आंसर दे रहा है वो अपना सबकॉन्सियस माइंड दे रहा है। वो सीन बोलेगा, वो कलर बोलेगा, वो डायलॉग बोलेगा, सारा सीनेरियो अपने आंखों के सामने आ जाता है। इतना पावरफुल अपना भेजा है। क्लियर है ना? तो हमको पढ़ाई करते वक्त क्या करना है कि अपने कॉन्सियस माइंड को खुश रखना है, उसको इंटरेस्ट आना मांगता है। जैसे पिक्चर देखते वक्त इंटरेस्ट आ रहा है, किसको आ रहा है, पिक्चर देख रहा है कौन, कॉन्सियस। तो कॉन्सियस को इंटरेस्ट आ रहा है, कॉन्सियस वो जिज्ञासा से पिक्चर देख रहा है, इसलिए वो खुश हो जा रहा है, इसलिए वो दरवाजा खोल रहा है। उसी प्रकार हम जब कोई किताब पढ़ते, कोई सब्जेक्ट पढ़ते, वो सब्जेक्ट कई सब्जेक्ट हमको पसंद नहीं है,
पसंद क्यों नहीं है, जिस वे से, जिस मेथड से उस सब्जेक्ट को हमने टैकल किया है, जिस मेथड से उस सब्जेक्ट की हमने पढ़ाई किया है, वो मेथड गलत है। वो मेथड हमारे कॉन्सियस को खुश नहीं कर सकी, उस मेथड से हमारे कॉन्सियस को जिज्ञासा पैदा नहीं हुई। इसलिए क्या किया उसने, वो दरवाजा बंद किया। दरवाजा बंद करने की वजह से जो कुछ पढ़ रहा था वो सबकॉन्सियस माइंड में वो सारी चीजें, वो सारे कंसेप्ट जो फैक्ट्स है वो भेजा नहीं, इसलिए वो परमानेंट तुम्हारे पास वो सब्जेक्ट गया नहीं। जब परमानेंट वो सब्जेक्ट तुम्हारे दिमाग में नहीं है, इसलिए आपको क्या लगता है, वो सब्जेक्ट नॉट इंटरेस्टेड, वो अपन उस सब्जेक्ट को लाइक करते नहीं है। तो कोई भी सब्जेक्ट को लाइक करने के लिए हमको हमारी मेथड में बदलाव करना जरूरी है। क्यों बदलाव करना जरूरी है अपने मेथड में, क्योंकि हमारा कॉन्सियस, हमारी जो ट्रेडिशनल मेथड से पढ़ रहे वो मेथड अपने कॉन्सियस माइंड को खुश नहीं करती। तो कॉन्सियस माइंड को खुश करने के लिए अगर वो सब्जेक्ट अच्छा नहीं लग रहा है, तो हम पढ़ के भी हमको पसंद नहीं हो रहा है, तो हमारे दोस्त के साथ हम ये डिस्कस कर सकते हैं, सेकेंड मेथड अप्लाई कर सकते हैं। दोस्त के साथ हम चर्चा करेंगे, डिस्कस करेंगे, तो सब्जेक्ट में इंटरेस्ट आएगा। इंटरेस्ट आएगा बोलते किसको इंटरेस्ट आ रहा है, अपने कॉन्सियस को इंटरेस्ट आएगा। कॉन्सियस को इंटरेस्ट आ रहा है बोलते वो दरवाजा खोल रहे हैं, सबकॉन्सियस में भेज रहे हैं। लेकिन कभी कभी गलती से अपन दोस्त के साथ डिस्कस करते हैं, जब दोस्त हमको सब्जेक्ट डिस्कस करके बता रहा है तो हमको, हम जो पढ़ रहे थे उससे भी ज्यादा बोर लग रहा है, तो बोले तो क्या हो रहा है, हमारे कॉन्सियस को बोरिंग लग रहा है, बोलते अपना सब्जेक्ट कॉन्सियस खुश नहीं हो रहा है। तो थर्ड मेथड हम अप्लाई कर सकते हैं। थर्ड मेथड बोले तो क्या, तो हम बहुत सारे नेट पे जाके, यूट्यूब पे जाके, फेसबुक पे जाके हम डायरेक्ट उसके वीडियोस देख सकते हैं, ऑडियोस देख सकते हैं, सुन सकते हैं। अगर ये ऐसे वीडियोस ऑडियोस सुन के अगर अपना कॉन्सियस खुश हो रहा है, और खुश हो रहा है तो उसको अच्छा लग रहा है, बोले तो सबकॉन्सियस भेज दे रहा है और वो सब्जेक्ट अपना बन जा रहा है। एट द एंड मुझे यही बताना है कि जब तक हम अपने कॉन्सियस माइंड को खुश नहीं करेंगे तब तक वो सब्जेक्ट अपना नहीं बनेगा। अब ये कॉन्सियस माइंड को खुश करते वक्त हमको टाइम जा सकता है। कैसा, मैंने पहली मेथड बोला हमारी खुद की ट्रेडिशनल मेथड, जो कि उस मेथड से हमारा ये सब्जेक्ट बन रहा नहीं है। दूसरी मेथड दोस्त के साथ डिस्कशन करना। तीसरी मेथड जो कि ये जो सोशल मीडिया से वगैरह जाके उस सब्जेक्ट के वीडियोज वगैरह देखना। तो हर एक मेथड अपनाने के लिए, चेक करने के लिए कौन से मेथड में सब्जेक्ट अपना बन रहा है, इसके लिए हम टाइम दे रहे हैं। तो उस सब्जेक्ट को अपना बनाने के लिए डायरेक्टली इनडायरेक्टली हम क्या दे रहे हैं, इधर टाइम दे रहे हैं। टाइम दे रहे बोले तो क्या कर रहे हैं, हम अपना पेशेंस दिखा रहे हैं। तो एट द एंड ये सब्जेक्ट अपना बनाने के लिए हमको पेशेंस दिखाना है। तो हर एक सब्जेक्ट में अगर हम ऐसे पेशेंस दिखाते जाए, अपना वो सब्जेक्ट अपना खुद का बनाने के लिए, अपने कॉन्शियस को खुश करते जब तक नहीं करेगा तब तक ये सारे सब्जेक्ट हमारे बन जाएंगे। और सारे सब्जेक्ट हमारे जब बन जाएंगे तब ये एग्जाम हमारी बन जाएगी। क्लियर हो रहा है? तो एग्जाम में क्या क्वेश्चन पूछ रहा है हमको समझ में आ जाएगा। क्लियर? तो एट द एंड हमको किसको, किसका एप्लीकेशन करना है, कॉन्सियस माइंड का प्रॉपर, कॉन्सियस सबकॉन्सियस माइंड का प्रॉपर एप्लीकेशन देना है हमको, तब जाके हमारी पढ़ाई में हमको फायदा होगा। हमारी, हम जो पढ़ाई कर रहे हैं उसमें हमको फायदा मिलेगा। ये सिर्फ कॉम्पिटेटिव एग्जाम के रिलेटेड ही नहीं बातें बोली मैं, इस सारे एग्जाम के लिए, यूनिवर्सिटी एग्जाम रहे या कोई स्कूल की एग्जाम रहे, सारे एग्जाम रिलेटेड ये चीज तुमको फायदे की रहेगी। बोले तो द पावर ऑफ सबकॉन्सियस माइंड, इसको हमको अपनाना है, उसका एप्लीकेशन हमको देना है कोई भी एग्जाम के लिए, तब जाके तुमको सब्जेक्ट अच्छा इंटरेस्टेड हो सकता है। सेकेंड चीज, अभी जो मैं पोस्ट वगैरह बता रहा था, ये सारी पोस्ट से रिलेटेड आपको तो बहुत सारी जानकारी होगी, तो मैं एक आधी पोस्ट आपको एक्सप्लेन कर सकता हूँ क्या पावर्स होती है। फॉर एग्जाम्पल यूपीएससी की आईएएस पोस्ट है, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज। तो आप समझो यूपीएससी क्रैक कर दिए और आईएएस ऑफिसर बन गए। क्या यूपीएससी की एग्जाम होती है, वो एग्जाम में आईएएस की पोस्ट है, वो आपने क्रैक कर दिया और आईएएस ऑफिसर बन गए। सॉरी, इससे पहले मैं ये थोड़ा एग्जाम कंडक्ट कैसी होती है उसका स्ट्रक्चर बताऊंगा। तो यूपीएससी के एग्जाम रहे या एमपीएससी के एग्जाम रहे, ये एग्जाम थ्री स्टेज में कंडक्ट होती है। पहला स्टेज होता है प्रीलिम, नेक्स्ट स्टेज होता है मेन एग्जाम, और लास्ट स्टेज होता है इंटरव्यू। प्रीलिम, मेंस और इंटरव्यू, ये तीन स्टेज में से आपको जाना है। प्रीलिम पास हो गए तो मेंस जाओगे, मेंस के बाद इंटरव्यू जाओगे, इंटरव्यू के बाद
अपना फाइनल लिस्ट जो भी रहेगा मेरिट रहेगा वो डिसाइड रहेगा। लेकिन इसमें जो पहला स्टेज है प्रीलिम का, प्रीलिम के जो मार्क्स होते हैं वो फाइनल सिलेक्शन के लिए कंसिडर किए जाते नहीं। तो प्रीलिम तो भी प्रीलिम बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि प्रीलिम पास होने के बाद ही आप मेंस पे जाओ, क्लियर है ना। अगर उसके मार्क्स कंसिडर नहीं कर रहे फाइनल सिलेक्शन में, फाइनल मेरिट में, तो भी उसको हमको क्रैक करना है। मीन्स प्रोविजन ऑफ प्री टू जस्ट अपीयर फॉर द मेंस ओनली, ऐसा हम बोल सकते हैं, ठीक है। अभी एक क्या स्ट्रक्चर है, कितने मार्क्स के होते हैं, तो इसके लिए मेरा एक नंबर ले लीजिए जो कि व्हाट्सएप का नंबर दे रहा हूं मैं, 9892304508, 9892304508। क्यों मैं बता रहा हूं कि एक टेक्निकल पार्ट है, एक टेक्निकल पार्ट में इस अभी आपके सामने डिलीवर करूंगा तो मेरे को 2-4 घंटा जाएगा, जो कि हम जो जो इंपॉर्टेंट चीजें है उसको हम कवर करने का प्रयास करें, ठीक है। तीन स्टेज में एग्जाम होती है, प्रीलिम, मेंस, इंटरव्यू। अब मैं ये बोल रहा था कि आईएएस ऑफिसर क्या, तो समझो आईएएस अभी यूपीएससी के एग्जाम प्रीलिम मेंस इंटरव्यू दिया, आपने क्रैक किया, मेरिट में आ गए, आपको आईएएस ऑफिसर एक पोस्ट मिल गई, तो आप आईएएस बन जाते हो तो एक डिस्ट्रिक्ट में एक डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर बोल के आते हो। क्या होता है, डिस्ट्रिक्ट में एक डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर बोल के आपकी अपॉइंटमेंट होती है। तो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर बोल तो जिला अधिकारी, तो जिला अधिकारी बोल तो उसके आगे बड़ा अधिकारी कोई नहीं होता है जिला में, क्लियर। तो डिस्ट्रिक्ट के जो भी सारे डिपार्टमेंट है, हेल्थ डिपार्टमेंट है, एजुकेशन डिपार्टमेंट है, पीडब्ल्यू डिपार्टमेंट है, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, ये सारे डिपार्टमेंट के जितने भी ऑफिसर है, सारे ऑफिसर के ऊपर जो ऑफिसर रहेगा उसको क्या बोलेंगे हम, कलेक्टर, दैट इज डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, क्लियर हो रहा है। अभी तुम समझो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर एक समझो 5-6-7-8 साल वो एक समझो एज ए डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर बोल के काम करेगा। उसके बाद उसका एक एक्सपीरियंस बढ़ेगा, एक्सपीरियंस बढ़ने के बाद थोड़ा बड़ी बड़ी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन रहेगी, उसमें एज ए कमिश्नर बोल के आएगा, बराबर ना, तो म्युनिसिपल कमिश्नर बोल के आएगा। और थोड़ा उसका एक्सपीरियंस बढ़ जा रहा है तो सेक्रेटरियट में जाएगा, सेक्रेटरियट आप समझते हो ना, सचिवालय। एक मिनिस्टर होता है समझो एग्रीकल्चर मिनिस्टर, एग्रीकल्चर मिनिस्टर को असिस्ट करने वाला कौन रहता है, एग्रीकल्चर का सेक्रेटरी होता है, हेल्थ मिनिस्टर का सेक्रेटरी रहेगा। ये जो सेक्रेटरी है वो सब सारे क्या होते हैं, सीनियर आईएएस ऑफिसर, सीनियर आईएएस ऑफिसर, ठीक है। अब ये सारे सेक्रेटरी अलग अलग मिनिस्टर के साथ है, मिनिस्ट्री संभाल रहे, ये सारे सेक्रेटरी के ऊपर एक सेक्रेटरी होता है, उसको बोलते हैं हम चीफ सेक्रेटरी, क्या बोले हमने उसको, चीफ सेक्रेटरी। और ये सारे मिनिस्टर के ऊपर एक मिनिस्टर होता है, उसको बोलते हैं हम चीफ मिनिस्टर। तो चीफ मिनिस्टर को असिस्ट करने वाला, मदद करने वाला, सहायता करने वाला, हेल्प करने वाला जो कौन होता है, तो सीनियर मोस्ट आईएएस ऑफिसर ऑफ द स्टेट, दैट इज चीफ सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट, क्या होता है, प्रधान सचिव। तो चीफ सेक्रेटरी इज इक्विवेलेंट टू द चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट। तो भाई लोग समझो, ये गरीब घराने का बच्चा है, गरीब घर का बच्चा, 1-2 साल की पढ़ाई कर रहा है या कॉलेज से भी पढ़ाई स्टार्ट कर दे रहा है यूपीएससी या एमपीएससी की, और वो आईएएस ऑफिसर बन जा रहा है। एट द एंड वो सिंपल घर का बच्चा कहां तक पहुंच जा रहा है, चीफ मिनिस्टर के लेवल तक पहुंच जा रहे हैं। चीफ मिनिस्टर तो 4-5 साल में चले जाएंगे, इलेक्शन होएगी, दूसरी पार्टी आएगी, नसीब से अच्छा काम किया तो वही आएगा। लेकिन ऑफिसर लोग जो आईएएस ऑफिसर है या कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉइज है, वो तो 5 साल में नहीं चले जाएंगे, ये तो तुमको परमानेंट मिलने वाला है अप टू योर रिटायरमेंट, क्लियर है ना, ये फायदा तुमको होएगा। तो तुम डायरेक्ट इस लेवल तक पहुंच सकते हो अगर ये अच्छी तरह से हम पढ़ाई करेंगे। वैसे ही आईपीएस इंडियन पुलिस सर्विसेज पुलिस डिपार्टमेंट की पोस्ट है, वैसे ही एक सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस बन के आएगा, बड़ी बड़ी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का वो पुलिस कमिश्नर बनेगा, ऐसे करते करते वो डायरेक्ट पूरे स्टेट का एक पुलिस डिपार्टमेंट का हेड बन सकता है। तो अलग अलग पोस्ट है, हर एक पोस्ट उनकी उनकी जगह पे बहुत ही पावरफुल है। एक आईएएस ऑफिसर जो 2 महीने में काम करेगा
उतना कोई भी एक सोशल रिफॉर्मर अपने जिंदगी भर काम नहीं कर सकता, इतनी पावर्स क्या आईएएस ऑफिसर के पास दी रहती है, करोड़ों अरब रुपए उसके पास सरकार दिया रहता है, वो पैसे का वो बहुत अच्छी तरह से यूटिलाइज कर सकते हैं। बहुत सारे एकदम ऑनेस्ट आईएएस ऑफिसर अपने देश में है, आईपीएस ऑफिसर अपने देश में, तुकाराम मुंडे एक बहुत अच्छे आईएएस ऑफिसर आपने देखते, आप न्यूज में सुनते ही होंगे, अभी नागपुर के वो अच्छे कमिश्नर बन के गए, म्युनिसिपल कमिश्नर है, तो अपने नांगरे पाटिल साहब का नाम सुना होगा, आईपीएस ऑफिसर है, बहुत अच्छा काम करते हैं। तो ये क्या है, इनके पास ये पॉलिसी मेकिंग पॉलिसी इंप्लीमेंटिंग का काम करते हैं लोग, तो ये अगर ठान लिए तो हजारों लोगों के आंसू पूछ सकते हैं, इतनी पावर्स इनके पास रहते हैं। समझो फॉर एग्जांपल बंबई है, बंबई का म्युनिसिपल कमिश्नर जो रहेगा, तो इतना सारा बंबई का अगर बजट देखा जाएगा 35-40,000 करोड़ का बजट है, तो 35-40,000 करोड़ रुपीस किसके पास रहता है, एक कमिश्नर के पास रहता है, उसमें का एक रुपया भी कोई खर्चा नहीं कर सकता है विदाउट द परमिशन ऑफ द कमिश्नर। समझ में आ रहा ना, इतनी पावरफुल ये पोस्ट है, इतने अच्छा तुम समाज सेवा कर सकते हो इस फील्ड में, आजकल बहुत सारा हम दे सकते हैं समाज के लिए। एक आईएएस ऑफिसर बन गए आपको, आपका घर का नाम रातों रात कहां से कहां चला जाता है, मिनिस्टर से लेके सारे लोग तुम्हारे घर तक पहुंच जाएंगे, सारे न्यूज चैनल वाले तुम्हारे घर तक पहुंच जाएंगे। क्यों पहुंच रहे हैं, इन सबको पता है इस पोस्ट में क्या पावर है, जो आपने काम किया है वो काम कितने मेहनत से किया होगा इन सबको पता होता है, इसलिए आपको अप्रिसिएट करने के लिए, आपका सत्कार करने के लिए सारे लोग अपने घर तक पहुंच जाते हैं। तो मेरे पास तो ऐसे ऐसे बच्चे इस एग्जाम को क्रैक करे किए हैं, तो आप सोचोगे भी नहीं। बालाजी अल्लड़वार नाम का मेरा एक स्टूडेंट था, तो आपको मराठी में बताऊंगा तो सालगड़ी नाम की कंसेप्ट है, सालगड़ी, तो एक आदमी रहता है 12 महीने एक अमीर आदमी के पास, वो 2400 घंटा काम करता है, उस है ना मजदूर होता है वो, उसका काम करता है, इसको हम सालगड़ी बोलते हैं। ये सालगड़ी का लड़का था जो 12वीं के बाद वो कॉलेज भी नहीं गया, एक्सटर्नल उसने बीए किया यशवंत चौहान ओपन यूनिवर्सिटी से और मेरे पास आया, तो उसने बहुत एक बीए ग्रेजुएट कॉलेज नहीं देखा, वो लड़के ने एक ही साल में, और ये क्या एग्जाम बहुत सारी होती है ना, एमपीएससी है, यूपीएससी है, एमपीएससी में बहुत सारी है, बैंकिंग की, स्टाफ सिलेक्शन की होती है, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की, अलग अलग बोर्ड्स एंड कमीशंस, अलग अलग पोस्ट आपने क्या करते हो सिलेक्ट करते हो। तो ऐसा ही ये बालाजी ने उस साल बहुत सारी एग्जाम दी, अबाउट 30 एग्जाम क्रैक किया, नियर अबाउट 13 पोस्ट 13 एग्जाम और 13 पोस्ट उसने क्रैक किया, क्लियर है ना, वो कर सकता है बीए वाला, तो आप भी कर सकते हैं। क्यों किया उसने, और उसके बाद उसकी और एक चीज है, वो कैसी सिचुएशन में किया है, देखो 9-9 घंटे 40-45 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर में साइकिल पे जाके घर घर पोस्ट डालने का काम करता था, खुद का खाना खुद बनाना, खुद के कपड़े खुद धोना, इतना सारा करने के बाद वो मेरा 2-2.5 घंटा लेक्चर सुनता था, और उतने के बाद मेरा उसके साथ फॉलोअप, मैं बहुत स्ट्रॉन्ग फॉलोअप रखता हूँ स्टूडेंट के साथ, हर एक दिन का, हर एक हफ्ते का, हर एक महीने का उसको फॉलोअप वर्कआउट देता हूँ और उसको चेक करता हूँ हुआ कि नहीं, ऐसा उसका फॉलोअप लिया। और उस फॉलोअप में अभी मैं जो स्टार्ट में बोला था ना करंट और डेट का कोरिलेशन, वो कोरिलेट करके दिया था और उसने 13 पोस्ट क्रैक किया। ऐसे ही चाइनीज के गाड़े पे काम करने वाला धनंजय नाम का लड़का था, कलवा में रहता था, जो चाइनीज बेचता था, उसने एक साल में 3-4 पोस्ट क्रैक किया और एक सीनियर मोस्ट आईएएस ऑफिसर की लड़की के साथ उसने शादी की। कोई आईएएस ऑफिसर अपनी लड़की की शादी चाइनीज बेचने वालों के साथ करेगा क्या, नहीं, क्योंकि ये लड़का चाइनीज बेच रहा था क्या, नहीं अभी, क्योंकि इसके हाथ 3 पोस्ट थी, समय आज भी वो मंत्रालय में अच्छा ऑफिसर बोल के काम कर रहे हैं। तो ऐसी बहुत सारी बातें, बहुत सारे मेरे पास स्टूडेंट है, उनके बहुत सारे एक्सपीरियंस है, वो कर सकते हैं। और एक बताता हूँ, एक लड़की थी सोनिया नाम की, वर्ली के स्लम में काम करती थी, वर्ली के स्लम में अपने माँ के साथ बर्तन धोने का काम करती थी और साथों साथ कॉलेज भी जाती थी। ये लड़की स्लम में रहने वाली, दूसरे के घर में बर्तन धोने वाली, और फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में पढ़ते पढ़ते मेरे कॉन्टेक्ट में आई, मेरे बहुत सारे, मेरे अपना जो भी इंस्टीट्यूट है, इससे इंस्टीट्यूट का पैम्फलेट
हैंडबिल वगैरह बांटती थी, उसको मैंने पर्सनली गाइड किया। तो वो लड़की थर्ड ईयर में ही एग्जाम एट ईयर की प्रीलिम पास हो गई, मेन्स हो गए, इंटरव्यू गए, और उसी साल एट द एज ऑफ 21 बड़ा ना, तो सिलेक्ट भी हो गई एज अ पुलिस ऑफिसर बन के। और अगर ये दूसरे के घर बर्तन धोने वाली स्लम में रहने वाली लड़की और बीए कीर्ति कॉलेज है अपने दादर वेस्ट में, वहां पे उसका बीए चल रहा था, एक्स्ट्रा आईसी कॉलेज जाती थी लेकिन ये सारा काम करके जाती थी, तो यहाँ की वो लड़की थी। अगर ये लड़की सोनिया हो, तो आप भी ये एग्जाम दे सकते हो, अलग आप भी एग्जाम में क्रैक कर सकते हो, मैं मुझे यही बोलना है। ठीक है, अगर आपके कोई क्वेश्चन है, क्वेरीज है, तो हम फिर एक बार मिलेंगे। मेरा नाम तो आपको पता होगा ही, पता चल भी गया है, सतीश जाधव विजेता एकेडमी का डायरेक्टर हूँ। आपको मैंने अभी मेरा व्हाट्सएप नंबर शेयर किया है, मेरा यूट्यूब चैनल भी है विजेता IAS एकेडमी, इस चैनल को सर्च करो, बहुत सारे मेरे टीवी चैनल्स पे वगैरह इंटरव्यूज वगैरह हुए हैं, उस इंटरव्यू देख के भी आपको बहुत सारी चीजें भी क्लियर हो सकती है। फेसबुक पे भी हूं मैं, वो भी आप देख सकते हो। ठीक है, तो आपको चाहे तो सर यू सेंड अस द लिंक, वी विल पब्लिश इट, डोंट वरी। हेलो, आप लिंक शेयर कर देना राजेश सर को, we will send it on WhatsApp group, all these students are there on our WhatsApp group. Okay sir, okay, yeah, हाँ मैं अभी ये बताने जा रहा हूँ सर बच्चों के लिए, अगर उनके कोई queries है तो हम वो भी questions please shoot the questions। हाँ sir, students if you have any questions please post it in the chat box। Sir, I have personally got a question from someone. नहीं, direct पूछ सकते हो, chat box से अच्छा ये रहेगा। Sir, direct होने से बहुत interference होगा sir, कोई कभी भी बोल सकता है। Sir, ज़्यादा लोग हैं ना हमारे साथ में, तो background music ज़्यादा आ जाएगा। Sir, बच्चों को पूछना है कि ये exam कहाँ होता है? Yes, अभी देखिए ये exam कहाँ होती है, कभी होती है और कहाँ होती है। अभी अगर एमपीएससी की बात करें तो एमपीएससी की जो एग्जाम होती है अप्रैल महीने के सेकेंड वीक में होती है प्रीलिम एग्जाम स्टार्ट, और यूपीएससी की जो प्रीलिम होती है स्टार्ट एग्जाम का स्टार्टिंग फर्स्ट स्टेज वो होती है जून का फर्स्ट वीक या मई का लास्ट वीक का जो संडे रहेगा तब होएगा। यस, चलो, और इसकी एडवर्टाइजमेंट सर कैसी कब आती है? जी, इसकी एग्जाम इसके एडवर्टाइज के लिए देखिए बहुत सारे न्यूज़पेपर में आएगी, और सेकंड चीज है यूपीएससी की एक साइट है upsc.gov.in, और एमपीएससी की साइट है mpsc.gov.in। ये दो साइट पे जाके आप देख सकते हैं रेगुलरली, और बहुत सारी मेरा नंबर भी दिया है, अगर कोई क्वेरीज अगर आपको इससे रिलेटेड कोई ज्यादा भी जानकारी हम दे सकते हैं। सर, एक बच्चे का सवाल ऐसा है कि कितने साल प्रिपरेशन को लगते हैं इसके लिए, हाउ मेनी मंथ्स यू इट टेक्स टू प्रिपेयर फॉर दिस एग्जाम? जी जी जी, देखिए प्रिपरेशन का कोई टाइम पीरियड नहीं रहता है, ये ओनली डिपेंड्स ऑन द कैंडिडेट, कैंडिडेट टू कैंडिडेट प्रिपरेशन बदलते जाता है। और फर्स्ट थिंग ये है कि मैं तो ये बोल सकता हूँ कि एक साल में एग्जाम हम क्रैक कर सकते हैं, इसके लिए दो चार साल पांच साल की कोई जरूरत नहीं है, एक साल में भी हम एग्जाम क्रैक कर सकते हैं। और एक साल में मेरे पास अभी बालाजी नाम का बच्चा का मैं एग्जाम्पल दिया, उसने 13 एग्जाम क्रैक किया है। धनंजय का एग्जाम्पल दिया, वो बीए ग्रेजुएट है, वो भी एक्सटर्नल है, उसने 4 एग्जाम क्रैक किए। अरे बहुत ऐसे बहुत सारे मेरे पास स्टूडेंट है, मेरे स्टूडेंट है फर्स्ट ईयर में दो दो तीन तीन चार पोस्ट निकाल लेते हैं। और सर, व्हाट इज द अपर एज लिमिट फॉर दिस? जी, अपर एज लिमिट जो एमपीएससी का है उसके बारे में बताता हूँ। एमपीएससी का जो है फोन पे क्या समझेगा? हेलो, हाँ सर प्लीज कंटिन्यू। हाँ, जो एमपीएससी के बारे में एज लिमिट बता रहा हूँ, एमपीएससी में जो ओपन कैटेगरी दैट इज जनरल कैटेगरी के जो स्टूडेंट रहेंगे, जो कैंडिडेट रहेगा, उसके लिए 38 इयर्स एज लिमिट है।
और जो एससी एसटी ओबीसी एनटी में जो आ रहे हैं इनके लिए 43 इयर्स तक हम एग्जाम दे सकते हैं। यूपीएससी में 32 इयर्स के लिए जनरल वाला कैंडिडेट एग्जाम अपीयर कर सकता है और कैटेगरी वाला दैट इज ओबीसी वाला जो स्टूडेंट कैंडिडेट रहेगा वो 35 इयर्स तक एग्जाम दे सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हेलो, किसी को कुछ क्वेश्चन रहेंगे तो मेल कर देना, सो वी विल गेट इट आंसर्ड फ्रॉम द सर। टाइम इज आई थिंक ओवर, सो लेट्स क्लोज। राजेश सर, हेलो, हेलो, यस सर, अगर किसी को मराठी में पूछना है तो मराठी में भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ऐसा कोई ये नहीं, क्योंकि मराठी में कुछ बोला ही नहीं, लैंग्वेज का कोई प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन बहुत सारे बच्चों का टेक्निकल वर्ड में प्रॉब्लम हो सकता है, वर्नाक्यूलर मीडियम से पढ़े भी हो सकते हैं। सर हम लोग बोल कर रहे हैं, बट एक लास्ट क्वेश्चन है कि एमपीएससी यूपीएससी के लिए कौन सी बुक रेफर करनी चाहिए? जी, एमपीएससी के लिए देखो, अगर बेसिक बुक बेसिक से स्टार्ट करना है तो स्कूल के किताब पढ़ना पड़ता है, तो जो कि स्कूल में अपना महाराष्ट्र बोर्ड की किताब है, और उसके साथों साथ एक एक रेफरेंस पढ़ना है, वो रेफरेंस जो रहेगा मैं व्हाट्सएप नंबर दिया है उस पर बता दूंगा, और साथों साथ यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो यूपीएससी के लिए एनसीईआरटी बोर्ड जो होता है एनसीईआरटी की किताब पढ़ना है, और साथ साथ जो रेफरेंस रहेगा हर एक सब्जेक्ट का वो रेफरेंस मैं बता दूंगा। और सर ये एमपीएससी यूपीएससी में से ज्यादा अच्छा कौन सा है, कौन सा बहुत आसान है क्रैक करना? जी देखिए, मैं तो ये बोलूंगा एमपीएससी या यूपीएससी दोनों भी इक्विवेलेंट है। बहुत सारे बच्चों का ऐसा लगता है कि यूपीएससी के एग्जाम टफ है, एमपीएससी के एग्जाम इजी है, ऐसा कुछ नहीं है। कि आज के डेट में एमपीएससी यूपीएससी का सिलेबस जो है नियर अबाउट सेम ही कर दिया है, इसलिए अगर तुम यूपीएससी कर रहे हो तो एमपीएससी इजीली हो जाओगे। कोई भी एक यूपीएससी करे तो एमपीएससी 100% सिलेक्ट हो जाओ, और एमपीएससी करे तो यूपीएससी की भी एग्जाम आप अपियर कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं। सिर्फ फर्क इतना ही होता है एमपीएससी करने से जो पोस्ट मिलने वाली है वो महाराष्ट्र में मिलेगी, यूपीएससी करने से जो पोस्ट मिलती है वो ऑल इंडिया लेवल की होती है। अगर आप उसमें कैडर सिस्टम भी होता है, अगर महाराष्ट्र कैडर आपने लिखा होगा आपको महाराष्ट्र में भी पोस्ट मिल सकती है, क्लियर। और दोनों भी अच्छी पोस्ट है, दोनों भी अच्छी एग्जाम है, दोनों भी आप करोगे तो दोनों करने के बोल दो, अलग अलग तो कुछ पढ़ना नहीं है। हिस्ट्री कर रहे इंडियन हिस्ट्री, एमपीएससी के लिए अलग हिस्ट्री नहीं रहेगा, गांधी जी इधर भी है, गांधी जी भी उधर भी है। इंडियन इकोनॉमी पढ़ रहे तो इकोनॉमी महाराष्ट्र की भी है, इंडियन इकोनॉमी एमपीएससी में भी है, इंडियन इकोनॉमी यूपीएससी के लिए, इंडियन पॉलिटी अगर कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ रहे तो कॉन्स्टिट्यूशन पूरा देश के लिए है, वैसा एमपीएससी के लिए भी है और यूपीएससी के लिए है, इसलिए एमपीएससी यूपीएससी कुछ अलग हम नहीं कर सकते, क्लियर। और आज के डेट में क्या होता है, जो यूपीएससी के बच्चे लोग जो रेफरेंस पढ़ते थे जो इंग्लिश में पढ़ते थे वो सारे रेफरेंस अभी मराठी में कन्वर्ट हो गए, तो ट्रांसलेट हो गए, इसलिए अभी एमपीएससी मराठी में करते करते वो यूपीएससी भी कर सकता है। नेक्स्ट, ओके सर। राजेश जी, मेरे को भी कुछ कुछ सवाल आए हैं, मतलब मेरे को पर्सनली कुछ लोगों ने भेजा है, इसका कुछ अटेम्प्ट लिमिट होता है क्या, मतलब लाइक नंबर ऑफ टाइम्स अटेम्प्ट करने का कुछ लिमिट? कितने अटेम्प्ट्स कर सकते हैं सर एग्जाम के लिए? जी, हाउ मेनी अटेम्प्ट्स? यस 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 प्लीज, आई गॉट। तो एमपीएससी के लिए नो अटेम्प्ट लिमिट, अटेम्प्ट का कोई लिमिटेशन नहीं है, कितने भी अटेम्प्ट हम एमपीएससी के एग्जाम दे सकते हैं, लेकिन यूपीएससी के एग्जाम के लिए अटेम्प्ट का लिमिटेशन है। तो जो ओपन कैंडिडेट है, ओपन कैटेगरी का कैंडिडेट है, जनरल कैटेगरी का, वो 6 अटेम्प्ट दे सकता है, और आगे ओबीसी वाला उसमें 3 बढ़ा सकता है, और एससी और एसटी कैंडिडेट जो है उसके लिए लिमिटेशंस नहीं है, कितने भी अनलिमिटेड अटेम्प्ट वो एग्जाम दे सकता है यूपीएससी में। कुछ लोगों ने ऐसा सवाल पूछा, और ये जो एग्जाम है यूपीएससी की, यूपीएससी के एग्जाम कोई भी लैंग्वेज में आप दे सकते हो, उसके लिए इंग्लिश और हिंदी आना ऐसा कुछ नहीं है। ये एग्जाम हम मराठी में भी लिख सकते हैं, हिंदी में भी लिख सकते हैं, कन्नड़ में भी लिख सकते हैं, जो भी अपने कॉन्स्टिट्यूशन में जो लैंग्वेज दी है उस लैंग्वेज में से कोई भी एक लैंग्वेज हम सिलेक्ट कर सकते हैं, और उस लैंग्वेज हम मेंस लिख सकते हैं, और उसी लैंग्वेज में अगर समझो आप मराठी में यूपीएससी अपीयर कर रहे हैं तो यूपीएससी मेंस तुम मराठी में लिख सकते सारे आंसर, अपना इंटरव्यू भी मराठी में हो सकता है,
अगर आपको इंटरव्यू मराठी में देना है तो इसलिए कोई इंग्लिश अच्छा नहीं रहेगा, थोड़ा कमजोर रहेगा तो उसका कोई टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। आप मराठी में लिख मराठी में ये पूरी एग्जाम लिख सकते हो। ओके थैंक यू सर। एट द एंड ऑफ द सेशन आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट भिवंडीकर सर आवर चेयरमैन टू स्पीक फ्यू वर्ड्स। यस सर, थैंक यू संजय जाधव सर, इट वॉज नाइस एंड व्हेरी इन्फॉर्मेटिव सेशन। तुम्ही खरोखरच खूप छान सांगितलं मुलांना आणि सर काय झालं ते कनेक्टिव्हिटी मध्ये थोडं प्रॉब्लेम झालं त्याच्यामुळे मीच डिस्टर्ब झालं, माझं फ्लो गेला बऱ्यापैकी। येस, मेनी ऑफ द डाऊट्स आर क्लिअर्ड अँड स्टुडंट्स आर अफ्रेड ऑफ दिस एक्झामिनेशन, बट यू हॅव नाईसली सेड दॅट इट इज व्हेरी सिम्पल, व्हेरी इझी। चायनीज गाडीवाला कर सकता है तो बाकी हम लोग तो बहुत अच्छे घर से दिख रहे हैं, सबका वीडियो में दिख रहा है, अच्छे घर में बैठे हैं। फ्रेंड संत तुकाराम हैज सेड कि निश्चयाचे बळ तुका म्हणे त्याची फळ। इफ युअर फिटनेस इज स्ट्रॉंग, तुमचा निश्चय जर स्ट्रॉंग असेल तर तुम्ही आयएएस एग्जाम क्रॅक केल्याशिवाय राहणार नाही। और सब आसान होता है, कुछ लाइक कोण कहता है आसमान में छेद नहीं होता, कोण कहता है आसमान में छेद नहीं होता, एक पत्थर तो तबियत से उछालो यारो, एक पत्थर तो तबियत से उछालो यारो। थैंक यू वेरी मच कॉलेज ऑफ, थैंक यू सर, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू फॉर अटेंडिंग एंड थैंक यू संजय सर, वेरी इन्फॉर्मेटिव, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू सर, थैंक यू सर। नाउ आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट आवर हेलो हेलो गो अहेड। हेलो राजेश सर, यू आर नॉट ऑडिबल। या मैडम गो अहेड, यू गो अहेड विथ टोटल थैंक्स। शैल आई स्टार्ट? यस, थैंक यू राजेश सर। अ वेरी गुड इवनिंग टू वन एंड ऑल। ऑन बिहाफ ऑफ अचीवर्स कॉलेज ऑफ कॉमर्स एंड मैनेजमेंट आई वुड लाइक टू thank the chairman of the institute Dr. Mahesh Bhivandikar sir and the principal of the institute Dr. Sangeeta Girish Naik ma'am for their constant guidance and support for this webinar. I would like to thank the vice principal of the institution Ms. Sophia D'Souza ma'am for her support. I would also like to thank the webinar in charge and NSSPO of our college Mr. Rajesh Kumar Yadav for his tireless efforts to make this webinar a success. I would like to thank our speaker Mr. Satish Jadhav from Vijeta Academy for contributing his time and knowledge. Without failing, I would also like to mention and thank Mr. Mahesh Samant for his technical support. And last but not the least, I would like to thank all the students who attended this seminar. Thank you. Certificate will be posted to them. Tell them. Thank you, madam. Yes, yes. The certificates would be mailed to you also. Okay, madam. Okay, thank you. मैं तो सबसे अच्छा राजेश सर को ही बहुत thanks बोलूँगा। वो बिचारे मेरे पास तक आए, मुझे यहाँ तक लाया आपके सामने, सारे बच्चों के सामने, तो बहुत ही अच्छा अच्छा आदमी है और उसने सारा मैनेज किया है। वैसे छोटे है लेकिन सोच बहुत अच्छी है। थैंक यू सर। और सर चेयरमैन सर को भी मैं थैंक्स बोलूंगा, इतने अच्छे प्रोफेसर आपके साथ है सर। यस सर, थैंक यू वेरी मच। चलो थैंक यू, वी कॉल मीटिंग टू एन एंड। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, बाय बाय एवरीवन।